ड्राइवर साहब क्या बनाया है आज? आज भैया चिकन चावल बना हुआ है। चिकन चावल बना है जी। हमको भी खिलाइएगा, बहुत भूख हाँ लगा हुआ था। भैया, काहे नहीं, खिलाएंगे आपको भी। चिकन तो काफी लाजवाब बना है। जी। खंगार बोला चिकन बनाए हैं भैया। अच्छा। और चावल बनाए हैं। तो कौन सा चावल है भैया? हाफ बॉयल है भैया। हाफ बॉयल। इसको जी। कितना टाइम लगता है बनने में? इसको बने 15 से 20 मिनट में हो जाता है। अच्छा, 15 से 20 मिनट। जी, ये 15 से 20 मिनट में चावल हो जाता है। हाफ बॉयल चावल है। अच्छा।